हेलो दोस्तों, देखिए ये फाइल में आवाज़ आ रहा है। चलिए सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं। चलिए चेक कर लेते हैं। ये देखिए आवाज़ आ रहा है। ये खटखट का आवाज़ आ रहा है। कहाँ से आ रहा है देख लेते हैं इसको अच्छी तरीक़ा से। फिर प्लग निकाल लेते हैं। चलिए प्लग निकाल लेते हैं। प्लग निकाल लेते हैं। उसके बाद इसको हम खोलेंगे। चलिए सबसे पहले हम तार छुड़ा लेते हैं। जो तार जोड़ा गया है कंडेंसर में से सब तार हटा लेंगे। अच्छी तरीक़े से तार हटा लेते हैं। तार हटाने के बाद अब प्लास से हम खोलेंगे इसका सब नट बोल्ट। थोड़ा जल्दी खोल लेते हैं नट बोल्ट। अच्छी तरीके से नट खोल लेंगे। चलिए एक और है नट। चलिए खुल गया। चलिए अब इसका बॉडी को खोलते हैं। पहले नट को हटा लेंगे अच्छी तरीके से। जो खोले हैं साइड से हटा लेंगे। हटाने के बाद बॉडी को हटाएंगे पीछे वाले। उसके बाद आगे वाले बॉडी को हटाएंगे। उसके बाद इसके जो स्टार्टर है इसको हटाएंगे। धुरा जो बोला जाता है इसको हटा लेते हैं। इसको हटाने के बाद जो स्टार्टर है उसको साइड में कर लेते हैं। अब देखिए हम चेक करते हैं। पहले बुश को चेक करते हैं। देखिए बुश मेरा हिल रहा है। देखिए इसका मतलब मेरा बुश जो है घिस गया है। बुश है जो घिस गया है। देखिए चलिए बुश धुरा भी हल्का घिस गया है। चलिए तो इसी धुरा पर चलाएंगे। पोंछ लेते हैं अच्छी तरीक़ा से पोंछ लेते हैं। और पीछे वाले धुरा का भी पोंछ लेते हैं। उसके बाद देखेंगे पीछे वाले धुरा बुश जो है अच्छे जो पीछे वाला बुश है वो भी सही है अभी। चलिए हम आगे वाले बुश को हम चेंज करते हैं। चलिए स्क्रू से हटाएंगे। पहले जो लगा होता है एल्युमिनियम का जो क्लिप रहता है उसको हटा लेते हैं। अच्छी तरीक़ा से हटाएंगे। चलिए पेचकस से हम सीधा कर लेते हैं उसको। जो क्लिप जो लगाया रहता है उसमें बुश वाले जो सॉकेट में रहता है अच्छी तरीक़ा से उसे निकाल देते हैं। उसके बाद स्क्रू से उसको थोड़ा सा टानेंगे। नहीं निकल रहा है तो जो उसका रहता है प्लेट जो लगाया रहता है अच्छी तरीक़ा से अब निकल जाएगा। थोड़ा सा चाड़ेंगे।
चलिए निकल गया है और एक बाकी है। चलिए निकल गया। बुश को निकालेंगे, जो सर्किट रहता है उसको हटाएंगे। बुश को देखेंगे निकाल कर, बुश खराब हो गया है, साफ घिस गया है, उसको साइड में कर लेंगे। उसके बाद हम नया बुश डालेंगे इसमें। इसका बुश है 239 है। अच्छी तरीक़े से पोंछ लेते हैं। उसके बाद उसमें बुश डालेंगे। बुश डालने के बाद एक नया सर्किट उसमें लगाएंगे। चलिए एक नया सर्किट ले लेते हैं। नया सर्किट लगाने के बाद जो इसका जो प्लेट रहता है उससे ढकेंगे। एल्युमिनियम वाला पिन है, उसको खींच लेते हैं। अच्छी तरीक़े से निकला नहीं है, प्लास से खींच लेते हैं उसको। चलिए निकल गया है। जो फंसा है उसको निकाल लेते हैं। उसके बाद अच्छी तरीक़ा से बैठा लेते हैं। अच्छी तरीक़े से बैठाने के बाद इसका जो प्लेट जो रहता है, ये जो बुश को तोपा जाता है इसे तोप देंगे। अच्छी तरीक़े से प्लेट इधर उधर टेढ़ हुआ है, थोड़ा सा पीट के सीधा कर लेंगे इसको ताकि बराबर बैठ जाए। मेरा को सीधा कर लेते हैं ताकि आप लोग को भी अच्छे से दिखाई दे। थोड़ा अच्छे तरीक़े से बराबर कर लेते हैं उसको, नहीं तो टेम्पर होगा तो दिक्कत होने लगता है बैठने में। चलिए अच्छी तरीक़े से पीट लेते हैं उसको। उसके बाद हम हल्का हल्का मार देंगे इसको, जो निकला हुआ है धार जैसा, ताकि बैठने में कोई दिक्कत ना हो उसको। चलिए अब बैठाते हैं उसको। जो है इसमें जो तेल वोल डाला होता है उसको अच्छी तरीक़े से पोंछ लेना चाहिए, नहीं पोंछेंगे तो बाद में फिर दिक्कत होने लगता है। बुश वाला है ना। चलिए अब बैठाते हैं इसको। अच्छी तरीक़े से बैठा लेंगे। नाप लेंगे, उसी का साइज का है। चलिए अच्छी तरीक़े से बैठा लेते हैं। नहीं बैठेगा तो फिर बाद में दिक्कत होने लगता है। साइज तो मिल रहा है, ठीक है, इसका भी साइज ठीक है। अब अच्छी तरीक़े से थोड़ा दाब कर बैठाएंगे उसको। चलिए अब बैठाते हैं उसको। अब लेंगे एक जो होता है क्लिप लेंगे एल्युमिनियम का। चलिए एल्युमिनियम का क्लिप ले लेते हैं, खोल लेते हैं पैकेट।
उसको अच्छी तरीक़ा से फिट कर लेते हैं। पीछे से लगाएंगे। पीछे से लगाने के बाद अच्छी तरीक़े से बैठ जाए। चलिए हम प्लास से मार देते हैं उसको हल्का हल्का बैठा लेते हैं उसको। इधर से भी लगाएंगे एक क्लिप। हम चाहें तो एक बुश पे भी चला सकते हैं, एक बुश वाले जो बदल कर चला सकते हैं, ऐसा बात नहीं है। क्योंकि ये ज़्यादा घिस गया है इसीलिए इसको चेंज करना पड़ रहा है, ज़्यादा आवाज़ दे रहा है। जैसे कि धूरा जो है नया है अभी, और बुश भी नया डाला गया था, तो जो है आगे वाला घिस गया है। चलिए अच्छी तरीक़े से बैठा लेते हैं इसको। थोड़ा बैठने में थोड़ा परेशानी करता है। उसको अच्छी तरीक़े से दाब कर बैठाना पड़ता है। चलिए स्क्रू लगा लेते हैं इधर से एक और। ऐसे तो स्क्रू भी कस सकते हैं, मगर स्क्रू खुलने का डर रहता है। जो ये पिन रहता है ये खुलता नहीं है, अच्छी तरीक़े से बैठा जाता है। अच्छी तरीक़े से पीट लेंगे उसको ताकि हिले डोले ना। चलिए इसको भी पीट लेते हैं। थोड़ा एक सामान है उसको लेने गए हैं, अभी लेकर आते हैं उसको, क्योंकि दिक्कत कर रहा है बैठाने में इसको। देखिए गए हथौड़ी लाने, अब उसी पर धाकर पीटेंगे ताकि ये अच्छी तरीके से बैठ जाए। चलिए एक धूरा ले लेंगे, ख़राब धूरा, उससे भी पीटेंगे इसको ताकि अच्छी तरीक़े से बैठ जाए। सबको बारी बारी से अच्छी तरीक़े से उसको कुटाई कर देंगे ताकि फिर दोबारा ना हिले डोले। और दो लगाना है, इससे भी पीट देंगे। अच्छी तरीके से पीट लेते हैं ताकि हिले डोले ना। इससे भी बैठा लेते हैं।
अच्छी तरीके से बैठा लेते हैं इसको। अब बैठ गया है, थोड़ा सा बैठा लेते हैं, नहीं तो फिर खुलने का डर रहता है क्योंकि बुश जो है बहुत स्पीड चलता है। अच्छी तरीके से इसको कुटाई कर लेते हैं। अब हो चला है, हो गया है, देखिए अच्छी तरीके से बैठ गया है। चलिए बुश को सीधा कर लेते हैं, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हुआ है, इसे बुश को सीधा कर लेते हैं। सीधा करने के बाद चलिए अब हम उसको अब सेट करते हैं। चलिए उसका जो है धुरा लगाएंगे। तो अच्छी तरीके से पोंछ लेते हैं उसको। चलिए हम थोड़ा है जो वाशर लगा लेते हैं, उसमें आगे पीछे दोनों वाशर लगा लेते हैं। वाशर लगाने से क्या होगा, क्या इधर उधर नहीं होगा। चलिए वाशर लगा लेते हैं। पीछे भी वाशर लगा लेंगे। वाशर लगा लेते हैं। वाशर लगाने के बाद हम उसको सेट करेंगे। चलिए लगा लेते हैं बॉडी में पहले। चलिए कॉइल के अंदर डाल लेते हैं, फिर पीछे वाले बॉडी को लगाएंगे। चलिए तार को सावधानी से रखना चाहिए, नहीं तो फिर बाद में दिक्कत होने लगता है, वायर टूटने का डर रहता है। तो अच्छी तरीक़े से वायर को लगाएंगे हम। चलिए हम अच्छी तरीक़े से वायर को अंदर से बाहर कर देते हैं। अब इसको बॉडी को हम बैठाएंगे। चलिए बैठा लेते हैं। अभी बैठा नहीं है, अब बैठेगा। हाँ बैठ गया है। अब धुरा को आगे पीछे करके देखेंगे कि ढक नहीं है। चलिए अब इसको स्क्रू लगाएंगे। इसका स्क्रू लगाकर अच्छी तरीक़े से हम कसेंगे। पहले 2 स्क्रू को कसेंगे। जल्दी जल्दी कस लेते हैं। चलिए जल्दी जल्दी कस लेते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि मैं इस वीडियो पर यही सब डालते हैं जो फ़ैन के बारे में, कैसा भी फ़ैन हो मैं उसके बारे में जानकारी देता हूँ। मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा, आपको बहुत बहुत सीख मिलेगी इससे। चलिए कस लेते हैं अच्छी तरीक़े से नट बोल्ट को इसका। अच्छी तरीक़े से कस लेते हैं। फ्री है, एकदम फ्री है, देखिए एकदम घूम रहा है अच्छी तरीक़े से। चलिए अब दूसरा नट लगाते हैं, तीसरा। ये तीसरा नट है, इसको भी लगा लेते हैं अच्छी तरीक़े से।
इससे भी कस लेते हैं। चौथा नट को भी अच्छी तरीक़ा से कस लेते हैं। चलिए हो गया, एकदम फ्री है। ज़्यादा टाइट भी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो जो फैन का मोटर है नहीं चलेगा। अब चलिए इसका वायर को भी जोड़ेंगे। कैपेसिटर को हम ऐसे करेंगे, पहले हम रख लेते हैं, जो क्लिप है उसको रख लेते हैं। अब इसमें हम जोड़ेंगे कैपेसिटर। चलिए जो ब्लैक है उसमें कैपेसिटर जोड़ लेते हैं। चलिए इसमें मेन जोड़ देते हैं, एक मेन में जोड़ देते हैं और एक कैपेसिटर वाला में जोड़ देते हैं। चलिए कैपेसिटर वाले में जोड़ दिए हैं, एक मेन में जोड़ देते हैं। चलिए इसको चेक कर लेते हैं। चलिए इसको अच्छी तरह से चेक कर लेते हैं। देखिए आवाज़ आ रहा है, कुछ आवाज़ को मिला देंगे, इसको थोड़ा ढीला कर लेंगे, कस लेंगे इसको कसेंगे। चलिए पहले से कुछ ठीक ठाक है आवाज़, इसको भी मिला लेंगे और पहले से जो इसका आवाज़ है ठीक हो गया है। इसको भी कस लेंगे, मिला लेते हैं। चलिए अच्छी तरीक़े से मिला लेते हैं इसको भी मिला लेते हैं। हाँ इसको भी मिला लेते हैं, इसको भी मिला लेते हैं। मिलाने के बाद अब देखिए पहले से कुछ अच्छा है। इसका आवाज़ है जो कुछ सुधर गया है, बहुत सुधर गया है इसका आवाज़। इसको भी कस लेते हैं। बढ़िया से मिला लेंगे ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो के। देखिए पहले से आवाज़ ठीक ठाक है। इसका आवाज़ एकदम चेंज हो गया, देखिए एकदम बिल्कुल सही हो गया इसका आवाज़। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मेरे चैनल पर ऐसा ही आता रहेगा। चलिए निकाल लेते हैं इसको। अभी निकालने की नहीं, थोड़ा दिखाएंगे आपको और अच्छी तरीके से मिला लेंगे। जितनी मिलाएंगे उतनी ही अच्छा आपको इसको आवाज़ मिलेगा, ताकि ज़्यादा आवाज़ ना करे आपको वहाँ। अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। चलिए मिल गया है, बिल्कुल सही चल रहा है। बाय बाय।